चाहे जितना चमक ले, घर का असली काम तो हम आते हैं। हम हैं असली कूल। अरे मटका, ज्यादा मटक मत, कूल तो हम ही हैं। तुम तो पिछले जमाने की याद हो। तुम तो वो हैं जो बिना लाइट के भी ठंडक दे सकते हैं। तुमको तो बिजली चाहिए रे। सब लोग आजकल हमको पसंद करते हैं, स्टाइलिश, साइलेंट और स्मार्ट। स्टाइल से क्या होगा? टेस्ट तो मेरे पानी में है। तुम तो सब कुछ ठंडा कर दिया, ना टेस्ट ना इमोशन। अरे वाह, और तुम क्या हो? फुल इमोशनल ड्रामा। कभी लिख, कभी ढक्कन गायब, कभी चूहों का डर। ए चमक चलो मशीन, चूहे तो हमसे डरते हैं। करंट हो या नो करंट, देसी लवर तो हमको ही चुनते हैं। और आप कमेंट करो कि आप किस टीम में हो, फ्रिज या मटका। सब्सक्राइब करो, शेयर करो और हंसो बिना सोचे समझे।